इस अगर का बजट 75,000 रुपीज और 75,000 में आपको एक अच्छा गेमिंग एंड एडिटिंग पीसी बिल्ड बनाना रहेगा तो सर इसमें हम लोग क्या क्या कंपोनेंट्स यूज कर सकते हैं? ओमकार भाई 75,000 में आपको गेमिंग पीसी i7 देते हैं 12700K के साथ है ये प्रोसेसर। इसके साथ DDR5 का मदरबोर्ड MSI में B760M बम्बर वाईफाई DDR5 बोर्ड होता है। इसके साथ आपको 16GB DDR5 की रैम भी दे रहे हैं, साथ में 500GB आपको एक NVMe भी दे रहे हैं। आपके साथ जो के प्रोसेसर में फैन इनबिल्ट लगाएंगे, कूलर इनबिल्ट है, ये 120mm का कूलर है, ये 2 शर्ट फैन के साथ कूलर इनबिल्ट है। इसके साथ हम आपको दे रहे हैं 3060 12GB का ग्राफिक कार्ड और 650 वाट पावर सप्लाई, एक आपको RGB कैबिनेट 5 फैन के साथ दे रहे हैं आपको। ओके, और टोटल पीसी बिल्ड का सर क्या कॉस्ट है? ये टोटल पीसी बिल्ड का जो कॉस्ट आएगा सर वो 75,000 आएगा। तो गाइस अगर आपको कंप्लीट पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो आप परफेक्ट कंप्यूटर सिस्टम्स को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। उसका नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया है।